मेरा नाम सरफराज है जी। मैं झाल तो रहना। मेरा रहमान जूलर वाली गली च घर है। मैं कसाई हाँ। मैनू सरकार बड़ा सुकून आया वा इत्थे अलहमदुलिल्लाह बाबा उस्मान कोलों। बाबा उस्मान बहुत अच्छे ने। पैसे दे नाल नहीं मैनू सुकून आया। मैं बड़ा पैसा लाया, 4 साल हो गए, बहुत पैसा लाया। मैनू कसर चली गई है। मैनू पाइया पाइया रेशा आउंदा सी रात नूं। एक पाइया रेशा मेरी बीवी सांभण लग्या ना जी, बहुत तकलीफ सीगी उन्होंने। एक पाइया रेशा मैं रोज़ कढ़दा सी अंदरों। अलहमदुलिल्लाह मैं झूठ नहीं ताना बोल रहा। तबीयत किस तरह हुण जिहड़ा रेशा दस रेशा बहुत सीगा। सारी सारी रात नींद नहीं सी आती। मेरी सस 105 साल दी है। मेरे घर चल के देख लो। वो कहती बेटा हुण तू बहुत सुकून ना सोना। 105 साल दी मेरी सल्लल्लाहु अलैहि मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मैं कसाई हाँ जी। मेरी 60 साल उम्र है। मैं काम हुण भी करदा, खल्लां लाउंदा वा। अलहमदुलिल्लाह मैं काम ते जाना वा। ये नहीं कि किसी ते मैं बोझ हाँ। मेरे 2 पुत्र बाहर है। ते ओ सिर दर्द जिहड़ा दस रहे सिर दर्द मेरा 4 साल तो ही सीगा। हुण अलहमदुलिल्लाह सिर दर्द भी नहीं हो रहा। माशाअल्लाह। अच्छा तो इत्थे आए किस तरह से तुसीं? इत्थे मैं बाबा जी की फेसबुक मेरी बीवी ने देखी सीगी। मैनू नहीं सी पता। मैं आया दूसरी बारी। अलहमदुलिल्लाह मैं बाबा जी का बहुत शुक्रगुजार हाँ। अल्लाह इन्हों तंदुरुस्ती दे। ये सब मेरे मुस्तफ़ा के नाम का सदका है, दरूदो सलाम का सदका है, रोज़ा मुस्तफ़ा का सदका। अल्लाह ने इनको शिफा दी है, अल्लाह ने सुकून दिया है। रेशा था 4 साल से सर की दर्द थी, जो पैसे से नहीं गई वो मेरे मुस्तफ़ा के ज़िक्र से चली गई है। तो पढ़ के बोलना है, कैसे जिक्र करना है? अच्छा हुण तुसीं ये भी नीयत कर लैनी है, तकलीफ चली गई, कसाई बंदे हो, मसरूफ रहंदे हो, तो कोशिश करनी है दरूद माल च आउंदे जांदे रहना, ते पढ़ भी रहे हो, मैं पढ़ाते भी रहना। इधर जिन्ना जिक्र मेरी जिंदगी है ना, बाबा जी ने मेरा वादा कि मैं आता जाता रहांगा। मैं बच्चों भी लियावांगा इंशाअल्लाह। एक पुत्र मेरा आ रहा जी, उन्होंने तकलीफ है, बाबा जी को दसांगे इंशाअल्लाह। मेरा ईमान है। मैं रो के तुहानू कह रहा कि मेरा ईमान है। उसकी तकलीफ ही चली जाएगी। मेरा आ रहा 28 तरीक को पुत्र छोटा, उन्होंने बहुत वड्डी तकलीफ है, वो बाबा जी ने दूर करनी है। मैं डॉक्टरों को नहीं जाना, मैं इन्हों को ही लिया वा। अल्लाह ने इंशाअल्लाह दूर कर देनी है। हाँ जी। तो दरूदे पाक भी पढ़ाते रहना।